अस्सलामुअलैकुम भाइयों और बहनों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी अच्छे होंगे। पिछली वीडियो में बताया गया था विंटर्स डाइट प्लान फॉर जॉइंट के बारे में, यानी कि सर्दी के दिनों में जो जॉइंट्स पेन होते हैं उनमें रिलीफ करने के लिए हम कौन कौन सा डाइट ले सकते हैं। बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, नहीं देखा तो देख लें। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर्दी के दिनों में गिरते हुए टेम्परेचर के साथ काफ़ी लोगों को जुकाम, खांसी और बुखार हो जाता है। छोटे बेबी को सर्दी तेजी से लग जाती है। सर्दी, जुकाम और बुखार में छोटे बेबी हो जाते हैं बहुत ही ज़्यादा चिड़चिड़े। छोटे ही नहीं बल्कि बड़े भी चिड़चिड़े हो जाते हैं। सर्दी के साथ साथ हो जाता है फीवर और खांसी। कोल्ड कफ फीवर का करवाएं प्रॉपर मेडिकेशन करवाने के साथ साथ करना है कुछ एक्स्ट्रा केयर। सर्दी के दिनों में पीना है गुनगुना पानी। सर्दी के दिनों में गुनगुना पानी पीने से गले में खराश नहीं होता, जुकाम और नाक बंद में राहत मिलती है। घर से बाहर निकलने पर कोशिश करें कि रेगुलर मास्क यूज़ करें। मास्क यूज़ करने से इन्फेक्शन तेजी से नहीं फैलता। मास्क हमको प्रोटेक्ट करता है। नाक के जरिए सर्दी लगने से भी पानी को अच्छे से देखकर पिएं और कांच के गिलास में पिएं। कांच के गिलास में पानी लंबे वक्त तक रहता है फ्रेश। गर्म पानी और साबुन से करें हैंड वॉश, क्योंकि हैंड वॉश करने से जर्म्स मर जाते हैं। कोशिश करें कि हाथ में नाक ना पोंछकर नैपकिन में पोंछें और चेंज करते रहें नैपकिन्स। ठंडा खाना ना खाकर गरम खाना खाना चाहिए। कोल्ड कफ में गरम खाना होता है कंफर्टेबल। कफ कोल्ड में स्पाइसी खाना खाने से अगर गले में जलन हो और खांसी आए तो परहेज करना चाहिए स्पाइसी खाना। मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स से बनता है कफ, इसको भी अवॉइड करना चाहिए। जूस और आइसक्रीम जैसी ठंडी चीज़ों से परहेज करना चाहिए, क्योंकि इससे खांसी बिगड़ सकती है। चावल का तासीर होता है ठंडा, इससे बन सकता है कफ, इसलिए चावल से भी परहेज करना चाहिए। हालांकि जो लोग अल्कोहल पीते हैं, खांसी में अल्कोहल से भी परहेज करना चाहिए। अल्कोहल से खांसी बढ़ने का रिस्क होता है। कफ कोल्ड में फ्राइड फूड भी अवॉइड करना चाहिए। शुगरी फूड से इम्यून सिस्टम होता है वीक, इसलिए इसको भी अवॉइड करना चाहिए। छोटे बेबी को अगर कोल्ड कफ हो जाता है तो क्या मिल्क का परहेज करवाना चाहिए? अगर ये सवाल आपके माइंड में है, जवाब है 6 महीने से छोटे बेबी को बिल्कुल भी परहेज नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि माँ के मिल्क में एक खास तरह का शुगर पाया जाता है जिसको लैक्टोएन डाइफ्लूकोहेक्सोइस कहा जाता है। ये शुगर बेबी को बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाता है और बीमार नहीं होने देता, यहाँ तक कि ब्रेन फीवर को भी होने से रोकता है। कुछ स्टडी से पता चलता है कि माँ के मिल्क में पाए जाने वाला शुगर स्ट्रेप्टोकोकस जैसे खतरनाक बैक्टीरिया को किल करता है। हालांकि जिन बच्चों के बॉडी में पहले से ही ये बैक्टीरिया मौजूद हैं, तो लैक्टोएन डाइफ्लूकोहेक्सोइस इन बैक्टीरिया को 60 से 82 दिनों के अंदर में ख़त्म कर देता है। हालांकि जो बेबी खाना खा सकते हैं, कफ कोल्ड फीवर में खाना नहीं खा रहे, तो कोशिश करें कि उनको आसानी से डाइजेस्ट होने वाला लिक्विड खाना दें, जैसे सूप और दालें। दाल में पाया जाता है प्रोटीन, जो बेबी के बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। दाल के पानी से इम्यून सिस्टम होता है स्ट्रॉन्ग। दाल के पानी में
आयरन, मैग्नीशियम और जिंक होता है जो बेबी के बॉडी को स्ट्रॉन्ग बनाता है। दाल डिसीज फाइटर की तरह काम करता है। चलिए बात करते हैं हेल्दी सूप के बारे में। ये सूप बेबी या बड़ों के कफ कोल्ड फीवर में देगा राहत। सूप बनाने की रेसिपी जो भी हो, लेकिन कुछ वैल्यूएबल इंग्रेडिएंट्स यूज करने की कोशिश करें। हम लेते हैं यहाँ फ्रेश पालक। इसको वॉश करके और काट कर पालक को 5-6 कली लहसुन और अदरक के साथ में पीसेंगे, या फिर हम अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। ये पेस्ट हम 2 छोटा चम्मच डालेंगे 2 बाउल सूप बनाने के लिए। पालक को या फिर हम थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे। याद रहे बहुत ज्यादा ओवर कुक नहीं करना, जिससे इसका ग्रीन कलर ना रहे। पालक को बहुत ज्यादा ओवर कुक करने से विटामिन्स खत्म हो जाते हैं। सबसे बेहतर यही है कि कच्चा ही पालक पीस लें। सूप बनाने के लिए हम लेंगे 1 चम्मच ऑलिव ऑयल। तेल गरम होने के बाद ऐड करेंगे 2 तेज पत्ता और बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। ये शिमला मिर्च येलो या रेड भी हो सकता है। सूप को जरा तीखा बनाने के लिए 1 हरी मिर्च डाल सकते हैं। अगर बेबी के लिए सूप बना रहे हैं तो हरी मिर्च बिल्कुल भी यूज ना करें। सूप बनाने में सबसे लास्ट में हम ऐड करेंगे चुटकी भर काली मिर्च पाउडर और नमक। सूप में जो वैल्यूएबल इंग्रेडिएंट्स का यूज किया गया है उनके कुछ फंक्शन हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे पालक का। इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए पालक एक बेस्ट सोर्स है। हम कह सकते हैं कि पालक इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करके डिसीज फाइटर की तरह काम करता है। पालक में विटामिन के, सी और ए पाया जाता है। पालक में आयरन, कैल्शियम, पोटेशियम और फोलेट पाया जाता है। विटामिन सी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है। ये सर्दी और वायरल इन्फेक्शन होने से रोकता है। विटामिन ए से भी इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग होता है। विटामिन के से हड्डियां मजबूत होती हैं और ये ब्लड क्लॉटिंग के लिए भी अच्छा होता है। पालक से हीमोग्लोबिन अच्छा रहता है, यानी कि खून की कमी नहीं होता। पालक में फ्लेवोनॉइड्स एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो बॉडी के इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। ये एंटीऑक्सीडेंट बहुत ही पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो बॉडी को टॉक्सिन्स से प्रोटेक्ट करते हैं। दूसरा इंग्रेडिएंट है अदरक। अदरक से इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होता है। अदरक लंग्स को क्लियर करता है। कफ कोल्ड के लिए अदरक होता है फायदेमंद। अदरक लंग्स के इन्फेक्शन को दूर करता है। बादी खाने का असर कम करने के लिए अदरक यूज किया जाता है। अदरक लंग्स का सूजन और दर्द को भी ठीक करता है। इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए लोग अदरक का यूज करते हैं। अदरक एसिडिटी के लिए भी फायदेमंद है। तीसरा इंग्रेडिएंट है ऑलिव ऑयल। कफ कोल्ड फीवर के लिए फायदेमंद होता है जैतून का तेल। जैतून के तेल से भी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। जैतून के तेल में विटामिन ए होता है। इसको सर्दी के दिनों में खाने से सर्दी लगने से बचते हैं। चौथा इंग्रेडिएंट है गार्लिक। लहसुन से भी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। लहसुन हर तरह के इन्फेक्शन को ठीक करता है। लहसुन में विटामिन सी और विटामिन के पाया जाता है। लहसुन में फोलेट और नियासिन और थायमिन पाया जाता है। इसके अलावा पोटेशियम, जिंक, मैग्नीशियम और फास्फोरस भी पाया जाता है। इसमें खूबी होती है बीमारियों से लड़ने की, को हम डिसीज फाइटर भी कह सकते हैं। पांचवा इंग्रेडिएंट है कैप्सिकम, यानी कि शिमला मिर्च। शिमला मिर्च से भी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है। शिमला मिर्च एक बेस्ट सोर्स है एंटीऑक्सीडेंट का। शिमला मिर्च में विटामिन ए, सी और के पाया जाता है। छठा इंग्रेडिएंट है काली मिर्च। काली मिर्च भी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग बनाता है। काली मिर्च सर्दी, खांसी, जुकाम में राहत देने के लिए फायदेमंद होता है। काली मिर्च वायरल इन्फेक्शन और बैक्टीरियल इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करता है। तेज पत्ते में भी बहुत से विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं। ये कफ कोल्ड फीवर में फायदेमंद होता है।
इनसे इम्यून सिस्टम भी स्ट्रॉन्ग होता है। यही सारे डिजीज फाइटर इंग्रेडिएंट्स यूज करेंगे हम चिकन सूप और वेजिटेबल्स सूप में भी।